हरिओम। आज मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण प्राणायाम भस्त्रिका प्राणायाम के बारे में बतलाने जा रहा हूँ। भस्त्रिका प्राणायाम अभी जाड़े का समय शुरू हो गया है। लोगों को ठंडे की शिकायत आने लगी है। सर्दी खांसी, गले में खिचखिच, बहुत सारे दिक्कत इस मौसम में होता है। लेकिन अगर आप भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास करते हैं तो इन बीमारियों से अपने आप को दूर रख सकते हैं। इसके लिए सर्वप्रथम आप सुखासन में बैठ जाइएगा। सुखासन पालथी मारकर बैठने का एक आसन है। और इसके बाद फिर आप दोनों नसिका छिद्र, सबसे पहले आप बायां नसिका छिद्र से सांस लेना है, छोड़ना है। इसके लिए आप दाहिने नसिका छिद्र को अंगूठे से बंद कर लीजिए और बाएं से 10 से 15 बार शुरू में सांस लीजिए और छोड़िए। इस तरह से आप 10 से 15 बार लेने के बाद फिर आप बाएं नसिका छिद्र को बंद कर लेंगे। इसके लिए आप अनामिका उंगली से भी बंद कर सकते हैं या किसी उंगली से। इसको बंद करके आप जो है 2 उंगली आप आज्ञा चक्र पर रखते हुए दाहिने नसिका छिद्र से सांस लीजिए और छोड़िए। यह क्रिया भी आप 10 से 15 बार कीजिएगा। और इसके बाद जो आपका दूसरे भाग में आप जो है दोनों नसिका छिद्र से सांस लेंगे और छोड़ेंगे। इसके लिए आप 10 से 15 बार इस तरह से इस क्रिया को कीजिए। इस क्रिया में थोड़ा सा आप दबाव बना सकते हैं जिससे कि आपके शरीर में थोड़ी सी गर्मी बढ़े। इसके लिए शुरू में हल्का सा दीजिएगा, धीरे धीरे आप दबाव को थोड़ा बढ़ाते हुए आप इस क्रिया को कर सकते हैं। इसके बाद तीसरे भाग में जो है आप अपने दोनों हाथों को ऊपर उठाइएगा और मुट्ठी बांधे हुए नीचे लाइएगा इस तरह से, और सांस लेना छोड़ना भी करते रहिएगा। इस तरह से आप 10 से 15 बार इस क्रिया को कीजिए और इस भस्त्रिका प्राणायाम का आप लाभ लीजिए। अभी के समय, जाड़े के समय इसका उपयोगिता काफ़ी बढ़ जाता है। आप सुबह के समय इस अभ्यास को कर सकते हैं या दिन के किसी भाग में अभ्यास कीजिए आप, लेकिन खाने के आधे घंटे बाद इस अभ्यास को कीजिएगा। और इस अभ्यास के करने के बाद आपके फेफड़े, लंग्स, ये सब जो है काफ़ी मजबूत हो जाएंगे और आपका फेफड़े से जुड़ा हुआ कोई भी बीमारी हो वह नहीं रहेगा। आप स्नोफिलिया, साइनस, ये किसी भी तरह की बीमारी है वो दूर रहेगा। टीबी की बीमारी आपका दूर रहेगा। गले पर भी अच्छा असर करेगा। पूरे शरीर में इसका असर जाता है क्योंकि ये पूरे शरीर के ऊर्जा के स्तर को बढ़ाते हुए आपके शरीर में गर्मी देता है। इस तरह से आप इसका लाभ लीजिए और इसका अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।